अबे रामू, ए रामू, अबे कहाँ मर गए बे? जी मालक। क्या कर रहा था? खाना बना रहा था मालक। खाना बना रहा था। हाँ। एक बार में आवाज सुनाई नहीं देती क्या भाई? अच्छा सुन, तेरे को पता कल अपनी भैंस चोरी हो गई, हाँ। हुई है ना? हाँ। एक काम कर, आज मंत्री आ रहा है, हमको वहां से जाना है। हाँ। तो एक काम कर, जा और रिपोर्ट लिखा के आ। हाँ। पुलिस थाने जा और रिपोर्ट लिखा के आइयो। बोलिए मालक की यहाँ भैंस चोरी हो गई है, समझ रहे? क्या लिखाएगा? अच्छे से सुन, मेरी आदत बहुत खराब, भोलक्कड़ है तू। बताइयो कि अंधेरी रात थी, हाँ। कुत्ते भौंक रहे थे, आदमी सो रहे थे, दो चोर आए, दीवार कूदे और भैंस को उठा के ले गए। समझ गए? हो जा है, चल जा। अच्छा सुन सुन, इस बार भूलियो मती, बता दे रहा हूँ मैं, तेरी बहुत बुरी आदत है, दिमाग से पैदा ले तू रे, जा।